हाय गैस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गैस चलो मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। हमारे कंपनी माइंस जो बोलते हैं ना, मॉयल लिमिटेड, जहाँ मैं काम करता हूँ, वहाँ का नज़ारा देखिए किस टाइप से दिखता है। आई तो ये दोस्तों, इधर जो दिख रहा है ना, इधर बालाघाट शहर है पूरा, है ना। ये स्क्रैप यार्ड है, ठीक है, कंपनी का। ये कंपनी, और ये है सब स्टेशन जहाँ से बिजली जाती है, ठीक है। और ये देखिए गाइस, इन्हें मैं कितनी ऊंचाई में हूँ देखो अभी, है ना। यहाँ से देखिए पूरा कैसा नज़ारा दिख रहा दूर दूर तक। ये नज़ारा कैसा लग रहा है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। बालाघाट शहर ये साइड दिख रहा है गाइस, ये देखिए, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए इधर है शहर। तो गाइस कैसा लगा यहाँ का नज़ारा बताइएगा कमेंट्स में। अभी ये जो मैं जहाँ खड़ा हूँ ना, थोड़ी सी पहाड़ पहाड़ टाइप का एरिया है ये, ओके। तो दोस्तों सीन कैसा लग रहा है यहाँ का ज़रूर बताइएगा कमेंट्स करके। ये जो दिख रहा है ना गाइस, ये देखिए, ये 5 लेवल है ना, और ये जिसके नीचे दिख रहा है ये मोटर गैरेज है, ठीक है। ये कुछ मशीनें रखी हुई हैं। यहाँ का सीन देखिए गाइस, अभी भयंकरी तेज़ हवा चल रही है अभी। हवा गाइस देखिए हमारे इधर हवा तूफान कैसी आ रही है। पूरा धुल्ला धूल। देखिए गाइस हवा तूफान सब आके यहीं रुकते जा रहे हैं। कैसा अंकल जी, देख रहे हो हवा? ये तूफानी तूफान। ये हमारे साइड का मौसम। जय सीताराम, शांत हो जाओ बोल रहे हैं अंकल। वो पूरा धुला धुल हो गया अंकल, जब तो पूरा धुला धुल हो गया पूरा। जब तो थोड़ा बहुत मौसम साफ भी दिख रहा था। पूरा धूल हो गया गाइस। देखिए थोड़ी देर पहले मैंने जो फोटो लिया था, अभी का फोटो देखिए। मेरे
ऐसा लग रहा है मेरे हाथ से मोबाइल टूट जाएगा। दोस्तों पानी गिरने लग गया, देखिए अब देखते देखते धूप आई, फिर हवा तूफान आया, फिर पानी आने लगा। गाइस देखिए हवा तूफान में कितने सारे आम गिर गए यहाँ। ये देखिए मेरे दोस्त आम चुन रहे हैं। पूरे सही सही आम है रे। आम देखिए गाइस, पूरे आम गिर गए पेड़ से। देखिए गाइस पेड़, ये हवा तूफान का ये हाल हुआ आज। हवा तूफान से ये हाल हो गया। देखिए भाई साहब, ये रहा पेड़। और गाइस दिखाता हूँ मैंने आपको, मैंने आम चुना है। ये देखिए इतने सारे आम जमा। ये गाइस जितने भी दिख रहे हैं रोड में सब आम है। और यहाँ से वही वाला नज़ारा सुंदर, वाह कितना प्यारा व्यू है। ठीक है तो कर दी माल। देखिए दोस्तों कितना प्यारा नज़ारा लग रहा है यहाँ का। और ये बालाघाट शहर, ये देखिएगा इस नुकसान आज का। देखिए पुल से, ये देखिए बढ़िया केबल, बहुत बड़ा पेड़ है गाइस, बहुत बड़ा पेड़ है। पुल के ऊपर पूरा वजन है पेड़ का। ये है नुकसान हवा तूफान का।